शीघ्र लेखन एवं मुद्र लेखन कंप्यूटर कौशल परीक्षा हिंदी एवं इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट का जो एग्ज़ाम डेट है वो जारी कर दिया गया है। तो यह आप ऑफिशियल वेबसाइट में देख सकते हैं। शीघ्र लेखन एवं मुद्र लेखन का जो एग्ज़ाम डेट है वो जारी कर दिया गया है। इसका एग्ज़ाम डेट जो है वो 31 मार्च 2024 से स्टार्ट होने वाला है और यह एग्ज़ाम जो है 9 जून 2024 तक चलने वाला है। का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। एग्ज़ाम डेट जो इसका एग्ज़ाम डेट 31 मार्च से 9 जून तक